दोस्तों स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एमएस क्रिप्टो सपोर्ट पे। तो चलिए आज बात करते हैं कि ये डॉक्स कॉइन का विड्रॉल वॉलेट, टेलीग्राम का वॉलेट या एक्सचेंज पे कैसे विड्रॉल करें। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये जो टेलीग्राम है, टेलीग्राम का जो बोट है डॉक्स को पहले ऊपर ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ ऐसे ऑप्शन दिखाई देगा। ऊपर आपका एड्रेस दिखाई देगा, नीचे आपका कॉइन दिखाई देगा और नीचे देखिए जी वाइट कलर में आपको लिखा रहता है कि डिपॉजिट टू एक्सचेंज। तो ये आपको ऑप्शन दिखाई देगा, 3 ऑप्शन। तो सिंपल सा आपको उस पर क्लिक कर देना है। वो क्लिक करने के बाद आपको ये 3 ऑप्शन दिखाई देगा। फर्स्ट देगा ये एक्सचेंज, सेकंड देगा वॉलेट इन टेलीग्राम और थर्ड देगा नॉन कस्टोडियल वॉलेट। तो आपको सिंपल सा हमको तो इसमें टेलीग्राम का वॉलेट में ही इसको विड्रॉ लेना है। तो हम टेलीग्राम का वॉलेट जो सेकंड नंबर पे दिया रहता है, हम उस पर सिंपल सा क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे वो ग्रीन कलर हो जाता है, जैसे कि ये मेरा टेलीग्राम का वॉलेट सेलेक्ट हो गया। तो हम टेलीग्राम इन वॉलेट लिखा है, इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करिए, नीचे लिखा रहता है कंटिन्यू। तो सिंपल सा आपको कंटिन्यू जो नीचे लिखा है उस कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पर जैसे क्लिक करेंगे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहले तो आपका जब वॉलेट का जब केवाईसी नहीं हुआ होगा तो ये आपको ऑप्शन आएगा। तो सबसे पहले अपने वॉलेट का केवाईसी कर लीजिएगा। जो न्यू यूज़र है उसका तो नहीं हुआ होगा। तो नीचे जारी या कंटिन्यू लिखा रहता है, आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसे आपको पॉपअप दिखाई देगा, लिखा रहेगा शेयर कॉन्टैक्ट। तो शेयर सिंपल से आपको शेयर कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसे लिखा आएगा ऑप्शन कि आपका फ़ोन नंबर क्या है या व्हाट इज़ योर फ़ोन नंबर, और नीचे जारी लिखा रहेगा। तो आपको जारी या कंटिन्यू लिखा रहता है, कंटिन्यू पे क्लिक करिए। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसे आपको इंटरफेस दिखाई देगा। तो सिंपल सा आपको जो नीचे दिखे एक बॉक्स दिया रहता है, आपको बॉक्स पे क्लिक करेंगे। बॉक्स पे क्लिक करने के बाद जो नीचे दिया रहता है वो ऑप्शन खुल जाता है। इसके बाद कुछ आपको ऐसे इंटरफेस दिखाई देगा, ऐसे इंटरफेस दिखाई देगा फर्स्ट नेम और नीचे देगा लास्ट नेम और नीचे उसके नीचे देगा डेट ऑफ बर्थ। तो सिंपल सा आपको पहले वाले में अपना नाम, दूसरे में उपनाम और तीसरे में डेट ऑफ बर्थ डाल के, और इसके बाद नीचे जो लिखा रहता है सेंड सेंड और उस सेंड पे क्लिक करना है। सेंड पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपका सत्यापित मतलब कॉन्टेक्ट हो गया डॉग और वॉलेट के साथ। तो आपको नीचे लिखा रहता है कि कंटिन्यू या जारी। तो सिंपल सा जो जारी लिखा है उस पर क्लिक कर देते हैं। तो जारी पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका ये संपूर्ण हो गया, मतलब सत्यापन हो गया, मतलब सक्सेसफुली संपूर्ण हो गया। ऐसे मतलब ये आपका केवाईसी अप्रूव हो गया। इसके बाद केवाईसी अप्रूव होगा, फिर आपको ऐसे ऑप्शन दिखाई देगा। फिर आपको इस पर कुछ नहीं करना। जब आपको टेलीग्राम का वॉलेट लेना है तो ये टेलीग्राम का वॉलेट जो सेकंड नंबर पे दिया है, सिंपल आपको ऐसे इसी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे दिया रहता है कंटिन्यू, आपको सिंपल सा कंटिन्यू जो नीचे दिया है उस कंटिन्यू पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करिए। वेट करने के बाद आपको ऐसे ऑप्शन दिखाई देगा, नीचे जो वाइट कलर में लिखा रहता है यस कीप गोइंग। तो सिंपल सा आपको यस कीप गोइंग पे क्लिक करना है। जब वॉलेट में लगाना है तो आपको इस यस कीप है उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको ऐसे कन्फर्मेशन आएगा कि आपका विड्रॉल कन्फर्मेशन में जा रहा है। तो जो नीचे वाइट कलर में लिखा है यस आई कंफर्म, तो उस पर आई कंफर्म लिखा है उस पर क्लिक कर दीजिए। कंफर्म पे क्लिक जैसे ही करेंगे तो कुछ आपको ऐसे इंटरफेस दिखाई देगा वूफ, यानी कि आपका डिपॉजिट इन द प्रोग्रेस, यानी कि आपका डिपॉजिट सक्सेसफुली लग गया। आपको 20 अगस्त को ट्रेडिंग होने से पहले आपके वॉलेट में पहुंच जाएगा। आप लोगों को बताते हैं कि जिसके पास बाइबिट है उस बाइबिट एक्सचेंज में कैसे विड्रॉल करें। चलिए बताते हैं कि बाइबिट में अपना ये डॉक्स कॉइन कैसे विड्रॉल कर दे। तो सब सिंपल सा आपको ये जो लिखा रहता है कि डिपॉजिट टू एक्सचेंज, तो सिंपल सा आपको डिपॉजिट टू एक्सचेंज पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से ऐसे 3 ऑप्शन फिर वहीं खोलेगा कि एक्सचेंज और वॉलेट इन टेलीग्राम, और नीचे लिखा रहेगा नॉन कस्टोडियल वॉलेट। तो सिंपल सा हमको एक्सचेंज पे विड्रॉल करना है। तो जो फर्स्ट नंबर पे एक्सचेंज लिखा रहता है इसी पे हमको एक बार क्लिक कर देना है। ऐसे जो एक्सचेंज लिखा है देख लीजिए एक बार बढ़िया से, जो एक एक्सचेंज लिखा है उसी पे आपको क्लिक करना है। जिस पे अगर एक्सचेंज पे विड्रॉल करना है तो ये एक्सचेंज पे ग्रीन हो जाता है, उस पर क्लिक कर देंगे ग्रीन हो जाएगा।
क्लिक करने के बाद ऐसे आपको 2 ऑप्शन दिखाई देगा। फर्स्ट देगा OKX और सेकंड देगा बायबिट। तो हमको बायबिट पे विड्रॉल करना है क्योंकि OKX अभी इंडिया में चल नहीं रहा है। तो बायबिट जो नीचे लिखा है बायबिट, हम उस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करिए और वेट करने के बाद कुछ ऐसे आपको ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आपका बायबिट में KYC अप्रूव है तो यहाँ पे जो नीचे यस आई हैव इट, नहीं तो ये जो लिखा है नो, वहाँ पे आप जाके न्यू क्रिएट कर सकते हैं। फिर आपको ऐसे ऑप्शन आएगा, ऐसे ऑप्शन आएगा जिसे 3 ऑप्शन आएगा। फर्स्ट आएगा आपको कि बायबिट का UID डालना है। सेकेंड नंबर आपको डॉक्स डिपॉजिट एड्रेस, जो डॉक्स है उसका डिपॉजिट एड्रेस डालना है। और नीचे उसका मेमो या टैग लिखा रहता है, तीनों ऑप्शन दिया रहता है। तो पहले हम देख लीजिए, अपना हम निकाल लेते हैं बायबिट से अपना ये पूरा एड्रेस। देखिए फर्स्ट वाले में हमने अपना बायबिट का UID डाल दिया है, सेकेंड वाले में अपना डिपॉजिट एड्रेस डाल दिया है जो कि डॉक्स का है, और थर्ड वाले में मेमो डाल दिया है या टैग बोलते हैं उसको। तो ये तीनों मैंने डाल दिया। तीनों डालने के बाद नीचे सेंड बटन दिया रहता है, सेंड जो वाइट कलर पे लिखा है सेंड, उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप सेंड पे क्लिक करेंगे फिर आपको ऐसे एक कन्फर्मेशन विड्रॉल का पॉपअप आएगा। फिर से आपका यहाँ दिखाएगा कि आपका बायबिट का ये है और डिपॉजिट एड्रेस आपका डॉक्स का ये है और मेमो ये है। तो आपको ऐसे इसको एक बार चेक कर लेना। चेक करने के बाद कोई भी गलती ना हो, फिर आपको नीचे लिया रहता है आई कन्फर्म पे जैसे क्लिक करेंगे आप, तो जैसे ही आई कन्फर्म पे आप क्लिक करेंगे तो आपका विड्रॉल सक्सेसफुली लग जाएगा। फिर आपका यहाँ पे पूरा कॉइन दिखाने लगेगा कि डोज विड्रॉविंग। तो आपको कुछ नहीं, आप समझ लीजिए कि आपका सक्सेसफुली लग गया। आपको 20 अगस्त को ट्रेडिंग होने से पहले आपका कॉइन आपको स्पॉट ट्रेडिंग में मिल जाएगा। तो चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, और मेरा ये टेलीग्राम का चैनल भी मस्ट ज्वाइन करें। और इस टेलीग्राम के चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ से जाके ज्वाइन कर लीजिए। और बायबिट का भी लिंक वहाँ पे दिया हूँ, जिससे आप अपना न्यू अकाउंट क्रिएट करके ये एड्रेस बाइंडिंग कर सकते हैं 20 तारीख से पहले। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।